বাংলাদেশের সঙ্গে সম্পর্ক বাড়াতে চায় পাকিস্তান, কিন্তু বাংলাদেশের শর্ত 1971 সালের গণহত্যার জন্য দেশটিকে আনুষ্ঠানিকভাবে ক্ষমা চাইতে হবে। শ্রীলঙ্কায় পাকিস্তানের পররাষ্ট্র প্রতিমন্ত্রীর সঙ্গে বৈঠকে এ কথা জানানো হয়েছে। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू मई चैनल। होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरा नाम स्मैन है, आप देख रहे हैं स्मैन रिएक्शंस। तो जी, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात के हवाले से। आप लोगों ने देखा होगा कि काफ़ी देर से इसमें कोई बातचीत नहीं हुई, कोई बेहतरी नहीं आई। इमरान खान के दौरे हुकूमत में शेख हसीना से काफ़ी कॉन्टेक्ट्स किए गए, जिसके बाद चीज़ें जो हैं बेहतर होती हुई नज़र आ रही थी, लेकिन अचानक से इसमें काफ़ी लंबा जो गैप है वो आ गया। अब एक दफ़ा फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है, बांग्लादेश से अच्छे ताल्लुकात जो है बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान की जो वज़ीर हैं हिना रुबानी खर, उनकी जानिब से बाकायदा बांग्लादेश को प्रपोज़ल दिया गया है कि वो पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशंस को बेहतर करें। बांग्लादेश जैसी अमीर कंट्री, अब पाकिस्तान का ख्वाब बन चुका है कि बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात को बेहतर बना के को फ़ायदा हासिल किया जाए। अब यहाँ आप लोगों ने देखा होगा कि बांग्लादेश ऑलरेडी बहुत सारी कंट्रीज़ को जो लोन है वो दे चुका है, तो यहाँ काफ़ी एस्पेक्ट्स हैं जिनको देखा जा सकता है। क्योंकि जिस तरह कॉन्टीन्यूसली पाकिस्तान IMF से जो कर्ज़ की अपील है वो कर रहा है, जबकि उसको रिजेक्ट किया जा चुका है। साथ ही पाकिस्तान की जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी जानिब से इस टाइप का प्रपोज़ल, अच्छी तरह से समझ में आता है कि किन बेसिस पे बांग्लादेश के साथ जो रिलेशंस हैं वो बनाने की कोशिश की जा रही है। वेल, ये तो मेरा पर्सपेक्टिव है, ठीक है। अभी मैं आप लोगों से ये रिपोर्ट शेयर करूँगी। AK अब्दुल मोमिन की जानिब से क्या कहा गया, हिना रुबानी खर को क्या जवाब दिया गया कि किन बेसिस पे बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशंस को बेहतर अंदाज में ले के चल सकता है, उसकी सिर्फ और सिर्फ एक ही शर्त है। वो शर्त अभी मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। वीडियो आप लोगों ने पूरी देखनी है। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरा चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। सो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। বাংলাদেশের সঙ্গে সম্পর্ক বাড়াতে চায় পাকিস্তান, কিন্তু বাংলাদেশের শর্ত 1971 সালের গণহত্যার জন্য দেশটিকে আনুষ্ঠানিকভাবে ক্ষমা চাইতে হবে। শ্রীলঙ্কায় পাকিস্তানের পররাষ্ট্র প্রতিমন্ত্রীর সঙ্গে বৈঠকে এ কথা জানানো হয়েছে। রোববার বিকেলে রাষ্ট্রীয় অতিথি ভবন পদ্মায় সংবাদ সম্মেলন করেন পররাষ্ট্রমন্ত্রী আব্দুল মোমেন। 71-এর নিরস্ত্র বাঙালির ওপর হামলা করে পাক বাহিনী, চালায় গণহত্যা, বঙ্গবন্ধুর ডাকে জবাব দেয় মুক্তিকামী বাংলাদেশি, ছিনিয়ে আনে স্বাধীনতা। সম্প্রতি শ্রীলঙ্কায় পররাষ্ট্র পাকিস্তানের প্রতিমন্ত্রী হিনা রাব্বানি খায়ের সঙ্গে বৈঠক করেন পররাষ্ট্রমন্ত্রী এ কে আব্দুল মোমেন। সেখানে বাংলাদেশের সাথে কূটনৈতিক ও বাণিজ্যিক সম্পর্ক বাড়ানোর প্রস্তাব দেয় ইসলামাবাদ, কিন্তু ঢাকার শর্ত 71-এ গণহত্যা চালানোর জন্য ক্ষমা চাইতে হবে বাংলাদেশের কাছে। সংবাদ সম্মেলনে শ্রীলঙ্কা সফরের তথ্য দিলেন পররাষ্ট্রমন্ত্রী। উনি আমাদের সাথে সম্পর্ক বাড়াতে চান, আমি বলেছি সম্পর্ক বাড়ানোর একটি বড় মহসব যে আপনারা যে অ্যাট্রোসিটিস করেছিলেন অ্যাক্সেস ইন 1971, এইটা আপনারা পাবলিকলি অ্যাপোলজি চান, আর নতুবা আই হ্যাভ এ পলিটিক্যাল রিজন, আমার ওখানে পাবলিক অপিনিয়ন, ওইটা হইলে পরে আই ক্যান আর্গিউ ফর ইউ, আদারওয়াইজ আমার জন্য খুব কষ্ট হবে, আমি পারবো না। ওইটা তিনি একটু অ্যাভয়েড করেছেন, আই শুড সে, সরাসরি কোনো উত্তর দেন না। কূটনৈতিক সম্পর্ক বাড়াতে চায়, উনি বলেছেন যে ওনাদের কিছু লিমিটেশন আছে, আমি বলি যে শুনেন আমাদের কেন লিমিটেশন আছে। এ সময় পররাষ্ট্রমন্ত্রী আরও জানান শ্রীলঙ্কার নতুন সরকার তাকে আশ্বস্ত করেছে বাংলাদেশের দেয়া ঋণের $200 মিলিয়ন চলতি বছরই তারা পরিশোধ করবে। আমরা তাদের ডেট দিয়েছি সেপ্টেম্বর পর্যন্ত, তো এর মধ্যে তারা ইনশাল্লাহ দিয়ে দেবে। শ্রীলঙ্কা সফরে নেপালের পক্ষ থেকে সার্ক সম্মেলন আবারও চালু করার উপর গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে। এক্ষেত্রে ভারত পাকিস্তানের বিরোধ মীমাংসা করার তাগিদ দিয়েছে বাংলাদেশ। নাফিজাতুল্লাহ, ইন্ডিপেন্ডেন্ট নিউজ, ঢাকা। এ নিয়ে কথা বলতে ধানমন্ডি থেকে আমাদের সাথে যোগ দিয়েছেন ইতিহাসবিদ
অধ্যাপক মুনতাসির মামুন। মুনতাসির মামুন, আপনাকে স্বাগত জানাচ্ছি ইন্ডিপেন্ডেন্ট সংবাদে। যেটি শুরুতেই আপনার কাছে জানতে চাই যে পাকিস্তান কি ক্ষমা চাইলেই হবে, গণহত্যার বিচার হতে হবে কিনা? দেখেন, আমি পররাষ্ট্রমন্ত্রী যে বক্তব্য দিয়েছেন এবং যে কথাটি গণমাধ্যমে প্রচারিত হচ্ছে তাতে এটা নতুন কোনো বিষয় নয়। গত 50 বছর ধরেই এই কথাগুলি বারবার উচ্চারিত হচ্ছে এবং তারপরে নিরবতা। এখন আমার প্রশ্ন হচ্ছে যে পাকিস্তান ক্ষমা চাইলেই কি সম্পর্কের উন্নতি হবে? সেটি তো নয়। কেননা মূল সম্পর্কটা কি? মূল সম্পর্কটা হচ্ছে ব্যবসা বাণিজ্য এবং অন্যান্য সম্পর্ক। তো সেটি তো পাকিস্তান স্বীকৃতি দেওয়ার পরে বা থেকেই এই বন্ধুত্বপূর্ণ সম্পর্কে আছে। মাঝে মাঝে পাকিস্তান অধ্যুত্বপূর্ণ আচরণ করে, আমাদের অভ্যন্তরীণ ব্যাপারে হস্তক্ষেপ করে, যেমন মানবতা। यहाँ पे जी पाकिस्तान की जो वज़ीर हैं, वज़ीर मुमलकत, उनकी जानिब से बांग्लादेश को प्रपोज़ल दिया गया है कि वो बांग्लादेश के साथ अपने रिलेशन जो हैं उनको बढ़ाना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं। लाइक अब यहाँ जी जो ए के अब्दुल मोमिन हैं, जो फॉरेन मिनिस्टर हैं बांग्लादेश के, उनकी जानिब से सीधा और साफ साफ जवाब दिया गया है कि अगर पाकिस्तान पब्लिक अपॉलोजी करता है और इस चीज़ के लिए बांग्लादेश से माफ़ी मांगता है कि जो कुछ उन्होंने माजी में बांग्लादेशियों के साथ किया वो जुल्म था, वो ज़्यादती थी, तो ही बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशन को आगे लेके चल सकता है। अदरवाइज़ इसके अलावा कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि बांग्लादेश पाकिस्तान जैसे मुल्क के साथ अपने रिलेशन इंक्रीज़ करे। पाकिस्तान जैसा मुल्क अब जो कि डिफ़ॉल्ट होने के दर पे है, लाइक ज़ाहरी सी बात है जब एक ऐसी कंट्री, ठीक है, डूबने के धाने पे है तो उससे तो कोई भी अपने रिलेशंस को इंक्रीज़ नहीं करना चाहेगा। लाइक यहाँ पे मैं एक जो चीज़ जो मेरा अपनी ओपिनियन है कि यहाँ पाकिस्तान अपने रिलेशंस को इसलिए भी इंक्रीज़ करना चाहता है ताकि किसी तरह कोई लोन पाकिस्तान को दे दिया जाए बांग्लादेश की जानिब से, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि बांग्लादेश ने काफ़ी सारी कंट्रीज़ को जो लोन है वो दिया, और अब भी जब भी जिसको भी जहाँ भी, ठीक है, फंडिंग चाहिए होती है तो बांग्लादेश अच्छी खासी फंडिंग जो है दे देता है। अब पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, जिस टाइप की गवर्नमेंट है, इनको किसी तौर पर उधार देना भी ख़तरे से खाली नहीं है, और ये भूल जाएं कि आपको वो उधार वापस मिलेगा। सो इस टाइप की जो गवर्नमेंट है पाकिस्तान में बनी हुई है जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, तो ज़ाहिर सी बात है ऐसी गवर्नमेंट के होते हुए कोई भी कंट्री पाकिस्तान के साथ अपने रिलेशंस को कैसे इंक्रीज़ कर सकती है। हाँ, अगर इमरान खान जैसा लीडर हो तो आई एम श्योर कि बांग्लादेश उसके साथ अपने रिलेशंस को इंक्रीज़ करने के बारे में सोच सकता है, लेकिन अगर किसी कंट्री को ऑलरेडी पता है कि पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है वो सबसे बड़ा करप्ट किस्म का आदमी है और इसकी जो पार्टी है, इसकी पार्टी के जितने भी अरकान हैं वो सारे के सारे करप्ट हैं, दो नंबर हैं, तो ऐसी सिचुएशन में ना तो कोई दोस्ती करेगा और ना ही कोई आपको लोन फ्राहम करेगा। सो वेल, बहुत ही, ठीक है, सेंसिटिव किस्म की सिचुएशन पाकिस्तानी अवाम के लिए बनी हुई है। वेल, लेट्स सी आगे क्या होता है पाकिस्तान में। अगर इलेक्शंस हो जाते हैं तो सूरत हाल बेहतर हो सकती है। वेल, अब मुझे ये चीज़ बुरी बिल्कुल नहीं लगी कि बांग्लादेश हमेशा इस चीज़ को लेके डिमांड करता है कि पाकिस्तान जो पब्लिक अपॉलोजी है वो करे। लाइक करनी चाहिए पाकिस्तान को, अगर ऐसी चीज़ हुई है और आपको इस चीज़ को एडमिट करना चाहिए, अपने मिस्टेक्स को एडमिट करना चाहिए। आप लोग क्या कहेंगे इसके हवाले से, मेरी ओपिनियन के हवाले से? आप लोगों का जो भी कहना है आप लोग बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। वीडियो को आप लोगों ने लाजमी लाइक करना है, लाइक का बटन सामने है उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लाजमी शेयर करना है अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ताकि उनको भी पता चले कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के रिलेशंस में क्या चीज़ें हैं जो कि चल रही हैं। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें
ताकि जब मैं वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को लाजमी नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप का ग्रुप है, वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप मुझे फेसबुक का पेज है और इंस्टाग्राम है, वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं। आई विल सी यू गाइस, टिल देन टेक केयर, लव यू, बाय बाय।